नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स वर्मा। तो दोस्तों आज हमारे पास ये चार्जिंग रिक्शा जो आती है हमारी, उसका ये चार्जर है। तो यहाँ पर देखिए प्रॉब्लम क्या आती है इन चार्जरों के अंदर। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है स्विच की। ये स्विच जो बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। देखिए ये ख़राब हो गया। अब यहाँ पर ये ख़राब क्यों होता है? क्योंकि इसके एम्पियर बहुत कम होते हैं और ये प्लास्टिक का होता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको चेंज करके ये DPDT स्विच लगाएंगे। ये देखिए ये वाला 10 एम्पियर का हमारा स्विच है। और यहाँ पर कनेक्शन आपको सिंपली बस यही करने हैं। ये जो ब्लू वायर है ये हम दोनों इस वाले पॉइंट पे लगा देंगे, यहाँ पर इन वाले पॉइंट पे, और इसको शॉर्टिंग कर देंगे। और जो नीचे वाली जो 2 वायर है उसको हम ऊपर वाले पे लगा देंगे और इनको भी हम शॉर्टिंग कर देंगे। तो हमारा जो ये चार्जर है एकदम बढ़िया वर्क करेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी इसके अंदर। क्योंकि देखिए DPDT स्विच जो होता है वो बहुत पावर में स्विच आ जाते हैं और ये स्विच जो है बहुत हल्के होते हैं। तो मैं आपको देखिए इसको लगा देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये वर्क करेगा। क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसके अंदर इन्हीं स्विचों के अंदर आती है। तो यहाँ पर आप इन स्विच को हटा के DPDT स्विच लगा देंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो देखिए सबसे पहले हमने क्या करा है, इस स्विच के अंदर दोस्तों जम्फर मार दिया है, यानी कि ये स्विच अब डबल में काम करेगा। तो यहाँ पर क्या हो गया, इसके एम्पियर अब ज़्यादा हो गए, यानी कि पहले ये 10 एम्पियर पे काम कर रहा था सिंगल में, अब हमने इसको डबल कर दिया। अब ये 20 एम्पियर पे 20 एम्पियर का स्विच हो गया, तो ये 20 एम्पियर पे काम करेगा। देखिए इसी तरीके से यहाँ पर करा जाता है। देखिए इसमें जम्फर लगा दिया था और ये स्विच ऑन ऑफ स्विच बना दिया था। देखिए इस पर लिखा हुआ होगा कितने एम्पियर का है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इस पर लिखा हुआ था 16 एम्पियर, लेकिन यहाँ पर ये 16 भी नहीं है क्योंकि ये बहुत लो क्वालिटी का स्विच है और ये ज़्यादा से ज़्यादा आपका 10 एम्पियर का काम कर रहा था यहाँ पर जम्फर लगा के। लेकिन जब हमने इसके ऊपर DPDT स्विच पे जम्फर लगा के अब स्विच को यूज करेंगे तो यहाँ पर ये हमारा कम से कम 20 एम्पियर के आसपास हो जाएगा और एकदम बढ़िया वर्क करेगा। तो यहाँ पर अब हम सिंपली क्या करेंगे, जो हमारे देखिए नीले और जो हमारा लाल और नीला वायर है, देखिए जो हमारा लाल वाला और नीला वाला वायर है वो दोनों हम ऊपर साइड में लगा देंगे और जो हमारा येलो कलर का और रेड कलर का साथ में वायर है वो हम नीचे वाली साइड में लगा देंगे। तो देखिए दोस्तों स्विच के कनेक्शन देखिए हमने किस तरीके से करे हैं। ये देखिए मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा देता हूँ। ये देखिए नीला और रेड वाला वायर हमारा एक साथ आ गया और यहाँ पर देखिए येलो और रेड एक साथ आ गया। देखिए ये देखिए। तो अब देखिए अब ये चार्जर हमारा ओके हो गया है और अब इसमें ये बार बार जो स्विच ख़राब होने वाली जो प्रॉब्लम थी वो नहीं आएगी, क्योंकि DPDT स्विच लगने के बाद जो है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, क्योंकि ये ज़्यादा एम्पियर का स्विच होता है, बढ़िया होता है। तो आप भी अपना चार्जर इस तरीके से रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।